दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा गिफ्ट लेकर आया हूँ जो कि राधे राधे का है। और गाइज इसकी एक स्पेशल बात है कि ये रात में ये चमकता है, ये बिल्कुल हरे कलर का ये चमकता है। चलिए ये जल्दी से खोलकर आपको दिखाते हैं। देख सकते हो गाइज, कुछ इस प्रकार का है, ये देख सकते हो। राधे राधे। कैमरा जरा आगे लाकर दिखा दो। देख सकते हो। और गाइज ये नाइट में जलता है, ऐसे ही रखे रखे, मतलब कुछ इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, ये ऐसे ही ग्रीन रंग का ये जलता है। देख सकते हो आप। और गाइज इसका प्राइस बहुत ही मंदा रहेगा। इसका प्राइस कुल आपके लिए 300 रुपये रहेगा हमारी शॉप से। बस